Hello everyone and welcome back to I Am Food Show. Myself Chef John. We every week we do something new dishes, something simple homemade recipe. And this week, we got a plan to do a thing. Eat what you want. जो मर्जी आए खाओ, जो घर में है, जो क्विक बना सकते हैं और थोड़ा टेस्टी लज़ेदार होता है. तो आज हम बनाएंगे श्रीराचा चिकन विंग्स विथ ऑनियन रिंग्स. मतलब विंग्स थोड़ा स्पाइसी सॉस में और ऑनियन रिंग्स. ऑनियन आपका पास होता है घर में, राइट? थोड़ा मतलब समथिंग गुड एंड समथिंग न्यू. तो ये है चिकन विंग्स. आप देख सकते हैं मेरे पास चिकन विंग्स हैं. ओके, इसको हम लोग सिंपल एकदम, और मेरे पास इंग्रेडिएंट्स है थोड़ा मैदा, कॉर्नफ्लावर, ये चिली, जो ड्राई रेड चिली को हम लोग सोक करके रखा विनीगर में, उसको पेस्ट किया है, और थोड़ा टोमेटो सॉस बनाया था मैंने. ऑनियन रिंग, ऑनियन को काट के नमक पानी में रखा था. तो नमक पानी में रखने से जब वो फ्राई होता है अच्छा क्रिस्पी होता है. तो हम इसको सॉल्ट एंड पेपर, खाली सिंपल सॉल्ट एंड पेपर देंगे, क्योंकि हम लोग सॉस जो बनाएंगे सॉस में इसको टॉस करेंगे. तो सॉल्ट एंड पेपर और कुछ नहीं हम लोग देंगे इसमें. अच्छे से सॉल्ट पेपर से मिक्स करके इसको हम लोग मैदा, अच्छा से मैदा में इसको मैदा से इसको लेप के हम लोग इसको फ्राई करेंगे. और जब सॉस बनाएंगे सॉस में हम लोग इसको टॉस करेंगे. Chicken wings, you have a many style you can do. This is the simple way, easy way. Dust all the chicken in flour nicely, and then the oil is almost hot, and then we'll fry it. So it depends on the size of the wings. कभी कभी wings थोड़ा बड़ा होता है तो उसको अच्छा से स्लो में पकाना चाहिए. First we will cook nicely, and then इसका जो सॉस है, जो sriracha sauce, you can get ready-made in the market, but जो homemade है मैं आपको बताऊंगा कैसा होता है. So just turn it. Make sure you cook slow so the chicken wings cook properly. अगर थोड़ा बड़ा पीस है तो आप उसको कुक करके you can finish it in the oven, अगर आपका पास ओवन है तो. But otherwise you can fry it nicely and then you can cook it. तो जैसे मैंने बोला था, it doesn't take long time because the pieces are very small, so it's already, you can see it's already cooked. If you cook more, then it will become dry. So try to maintain not to cook more and keep it
juicy. So the rest we will put. So we'll turn it. You can see when it is cooking, you can see the blood is coming out. It's cooking. So it's almost done. अभी क्या है, इसका जो सॉस है, जो वैसे होममेड सॉस जो सिराचा सॉस है, वो मैं अभी आपको दिखाऊंगा. So chicken is done. Now remove this and we will make the sauce. So वो ऐड करेंगे ऑयल. We add little bit of garlic. थोड़ा चॉप्ड ऑनियन है, चॉप्ड ऑनियन. ये सॉस बेसिकली वेरी स्पाइसी सॉस. सिराचा जो है नॉर्मल. ऑनियन को हम लोग ट्रांसपेरेंट करेंगे, ज़्यादा मतलब वी विल नॉट कुक मोर ऑनियन. ओके, तो हम लोग ऐड करेंगे ब्राउन शुगर. अगर आपका पास ब्राउन शुगर नहीं है तो आप रेगुलर शुगर भी यूज़ कर सकते हैं. और अगर रेगुलर शुगर भी नहीं है, अगर घर में गुड़ होता है हमेशा, थोड़ा सा ऐड कर सकते हैं. तो हम लोग ऐड करेंगे चिली पेस्ट, हम लोग जो बनाया था ड्राई चिली. टोमेटो पेस्ट. कि जब मैंने चिली डाला, यू कैन फील द स्ट्रॉन्ग फ्लेवर ऑफ द चिली, द स्पाइसीनेस. You can see a beautiful color. You can add little bit of tomato ketchup. तो जैसे बोला इज़ वेरी स्पाइसी, सो add a little bit of tomato ketchup. And then seasoning थोड़ा सा salt. हम लोग ब्लैक पेपर नहीं डालेंगे क्योंकि दिस इज ऑलरेडी स्पाइसी है. ये आपका सॉस रेडी है इसको टॉस करने के लिए. तो जस्ट वी फिनिश इट विद द बटर. इसको स्विच ऑफ करके we'll add just 2 small cube of butter. You can see it will give a very nice glaze to the sauce. अभी जो है हम लोग ऑनियन रिंग बनाएंगे. ठीक है. ऑनियन रिंग के लिए विल टेक फ्लावर, कॉर्न फ्लावर, salt, black pepper, थोड़ा सा paprika पाउडर, थोड़ा सा cumin पाउडर.
इसका एक बैटर बना लेंगे हम लोग। मेक श्योर ज़्यादा गाढ़ा और ज़्यादा पतला नहीं होना चाहिए। आप देख सकते हैं इसका जो टेक्सचर है, ओके, यू कैन सी द टेक्सचर, नॉट वेरी लाइट, नॉट वेरी थिक। ये बैटर रेडी है, ऑयल अपना गर्म है। जैसे मैंने बोला था, वी हैव सोक्ड द ऑनियन रिंग्स इन द सॉल्टेड वाटर, सो इफ यू पुट इन द सॉल्टेड वाटर इट विल गिव यू अ वेरी गुड क्रिस्पीनेस। सो ये बैटर में डाल के like this we will fry a couple of onion rings. We will turn the onion rings. When I'm turning the onion, I can feel that it is having a crispiness, क्योंकि मैंने बोला था if you soak in the salt water minimum for 30 minutes, तो जब ये फ्राई करेंगे ये अच्छा क्रिस्पी होगा, क्रंची होगा। और 3-4 फ्राई कर लेंगे हम लोग। So जैसे पता है all the onion rings is done, so now we will finish chicken wings. So we will finish the chicken wings with the sauce. So sauce को है ये हम लोग इसमें डाल देंगे। और you toss it nicely with the Sriracha sauce. Make sure when you make this one, if you don't want spicy, आप वो चिली फ्लेक्स नहीं दे सकते, आप जस्ट सिंपल ऑनियन, गार्लिक, टोमेटो, केचप्स, लिटिल बिट ऑफ सोया सॉस, क्योंकि ये बहुत स्पाइसी हो जाएगा।
plating. और हम लोग जो ऑनियन रिंग्स बनाए हैं विल पुट इन द मिडिल. सॉस, रिमेनिंग सॉस है, थोड़ा ऊपर से दे देंगे. सो व्हेन यू ईट यू विल गेट द सॉस. you can see a very simple and easy homemade recipe. Definitely बच्चों लोग को भी पसंद आएगा. So if you have anything, comments, anything if you want to know, please do mention in the comment box. And the youngster have keen to become a great chef or manager. We have 2 campuses, one in Guwahati, one in Kolkata, with fantastic faculties and lots of experiences they have. And definitely you can try this at your home. You eat, let your family members eat, and kids will definitely love it. So, फिर मिलेंगे next episode, something simple and homemade recipe. And till then, stay safe, wear your masks, maintain social distance, and frequently wash your hands. Thank you.